ठीक है। अच्छा भाई, तो आपने ये स्कूटी हमारे कंपनी की क्यों सिलेक्ट की है? भाई आपकी जो डीलिंग है, कस्टमर डीलिंग है, वो बहुत पोलाइट है और पोलाइट है, पास वो रीचर्स करते हो। और इससे पहले हमने एक स्कूटी ली थी और इनका तो मुझे ये पसंद आई, तो आपने बहुत अच्छी तरह कंफर्टेबल डील की है और हमने ये सेलेक्ट। आप हमारे कस्टमर को क्या रिकमेंड करें? मैं आपको सबको ये रिव्यू देना चाहता हूँ, ये रिकमेंड करना चाहता हूँ कि आप भी इधर आए और भी जीनियस ब्रांड से, ये सारे अच्छी सोसाइटी से ये स्कूटी है। शुक्रिया। थैंक यू।